ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯ ನಮಃ ಜಗಜ್ಯೋತಿ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನು ಸಕಲ ಶರಣರನ್ನ ಎನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಸವಭೂಮಿ ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದಿಂದ ಸರ್ವರಿಗೂ ಶರಣ ಒಂದು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರ ವಚನ ಹಾಳು ಮೊರಡಿಗಳಲ್ಲಿ ಊರ ದಾರಿಗಳಲ್ಲಿ ಕೆರೆ ಬಾವಿ ಹೂ ಗಿಡ ಮರಗಳಲ್ಲಿ ಗ್ರಾಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಪಟ್ಟಣ ಪ್ರವೇಶದಲ್ಲಿ ಹಿರಿ ಆಲದ ಮರದಲ್ಲಿ ಮನೆಯ ಮಾಡಿ ಕರೆ ಎಮ್ಮೆ ಹಸುಗೂಸು ಬಸೂರಿ ಬಾಣಂತಿ ಕುಮಾರಿ ಶಂಭುವರ ಹಿಡಿದುಂಬ ತಿರಿದುಂಬ ಮಾರಯ್ಯ ಬೀರಯ್ಯ ಕೇಚರಗಾವಿಲ ಅಂತರ ಬೆಂತರ ಕಾಳಯ್ಯ ಧೂಳಯ್ಯ ಮಾಳಯ್ಯ ಕೇತಯ್ಯಗಳೆಂಬ ಈ ನೂರು ಮಡಿಕೆಗೆ ಈ ನೂರು ಮಡಿಕೆಗೆ ನಮ್ಮ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ಒಬ್ಬ ದೇವಂಗೆ ಶರಣೆಂಬುವುದು ನಮ್ಮ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ಒಬ್ಬ ದೇವಂಗೆ ಶರಣೆಂಬುವುದು ಒಂದೇ ದಡಿ ಸಾಲದೆ ಒಂದೇ ದಡಿ ಸಾಲದೆ इस वचन का भावार्थ क्या होता है ये जो तैतीस करोड़ भगवान बनाकर इस देश के लोगों को मजदूर उत्पादक लोगों को मूल निवासियों को विदेशी मनुवादियों ने लूटे जा रहा है झूठे भगवानों के प्रचार करके इसी की वजह से देश के अंदर भ्रष्टाचार बढ़ रहा है मैं इस वचन के आधार पर इतना ही बोलूंगा अगर ऐसे वचन के चिंतन हर गांव में हर सिटी के अंदर चलते रहा तो भारत देश के अंदर कोई भी गलत काम नहीं होगा सब गलत काम रुक सकते हैं झूठ बोलने वाले चोरी करने वाले निंदा करने वाले अपने बड़े पन्ना बोलने वाले ये जितने भी जो आजकल नफ़रत चल रहा ना ग्यारह साल से आ? इन लोगों की वजह से देश के अंदर और ज़्यादा देश का माहौल ख़राब हो रहा है और लोगों का ध्यान दूसरी तरफ भटका रहा है एक दूसरे को लड़ाने का जात के ऊपर नाम भगवान के नाम पे और उसके ध्यान भटका कर पूरे लोगों को एक दूसरे से नफरत करने लगाने का ग्यारह साल से मैं देख रहा हूँ इसीलिए ये वचन का विचार मैं अभी बोला हूँ बसवंड जी का है उन्हें भी प्रधानमंत्री थे ना महात्मा बसवनाथ जी प्रधानमंत्री होकर लोगों को भिखारी नहीं बनाया अंधा रूढ़ी का विचार को फै, नहीं फैलाया उन्होंने ज्ञान दिए अरे वे गुरु दे है वे देवस्थाना काय कवे कैलास ये सच्चाई बताए ना अब क्या हो रहा उल्टा हो रहा सब तो मैं ऐसा होने से देश के अंदर बहुत कुछ युवक लोग जैसे कि हम मैं हूँ छब्बीस साल पहले मुझे कुछ मालूम नहीं था अंधा रूढ़ी में भगवान के नाम पे व्यस्त पैसा खर्चे करते थे अब एक पैसा भी खर्चा करने का जरूरत नहीं इस देश के अंदर ये ज्योतिष शास्त्र श्या, पुराण पंचांग बोलने वाले ये पूरे देश के लोगों को अज्ञानतम रख कर गुलाम बना रहा है और बहुत सारे ऐसे गलत विचार निकालने के वास्ते बारहवीं शताब्दी में विज्जा राज्य के प्रधानमंत्री होकर महात्मा बसवण्णा जी एक ऐसा ज्ञान का विचार दिया है स्वतंत्र विचार से हम जिंदगी करने को सिखाए हैं आप लोग भी पढ़िए शरणों का वचन का किताब पढ़िए हमारे से गलती हो सकता लेकिन वचनों का किताब पढ़ने के बाद में हमारा गलती छोड़ थोड़ा थोड़ा थोड़, छोड़कर एक स्वतंत्र ज्ञान पा सकते हैं सृष्टि का मालिक का ज्ञान पा सकते हैं और मंदिर उधर इधर भटकाने का जाने का ज़रूरत नहीं है हम जहाँ हैं वहाँ रोज़ पाँच दस मिनट ध्यान करें तो आराम से कोई बीपी, शुगर टेंशन ये हार्ट अटैक पूरे बीमारी रोक सकते हैं बोलकर मैं शरणों का वचन के आधार के ऊपर मेरा चार विचार को समाप्त करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा सच्चा लगा भारत देश के अंदर रहने वाले 150 करोड़ जनता को ऐसा विचार प्रचार कीजिए बाद में सब लोगों को बसवर्णा ने जोड़ने का काम किया है आज देश के अंदर मनुवादियों ने तोड़ने का काम कर रहा है और करके उल्टा जोग होने का कोशिश कर रहा है इसलिए थोड़ा इड़ी धरती के ऊपर इडी दुनिया के अंदर एक सच्चाई का स्वतंत्र विचार से जीने को अगर कोई सिखाया प्रधानमंत्री तो बारहवीं शताब्दी में का महात्मा बसवन्ना जी उनको कहते हैं जगत ज्योति उनका विचार भारत देश के अंदर सभी लोगों का मन में अगर जाएगा तो सभी लोग प्रेम से रहने को आता है आता है बोलकर मैं गारंटी के साथ बोलते हुए लास्ट में पूरे मेरे भारतवासियों को बसवा कल्याण की जमीन से शरण करता हूँ